तो विंड हासिरा सानेमी शिनाजुकावा कितना ज्यादा स्ट्रॉन्ग है? तो डीमन स्लेयर में वन ऑफ द स्ट्रॉन्गेस्ट हासिराज में से आता है सानेमी, और सानेमी ने अपना स्ट्रेंथ पूरे सीरीज में बहुत बार प्रूव किया है। और सीजन 4 में हासिरा ट्रेनिंग के टाइम पे हमने सानेमी को ग्यू के साथ फाइट भी करते हुए देखा है। और बस यही नहीं, सानेमी के पास एक ऐसा रेयर ब्लड टाइप है जो कि उसको किसी भी डीमन के अगेंस्ट फाइट में बहुत ज्यादा एडवांटेज देता है। और अगर हम सानेमी के स्किल की बात करें तो अभी के सारे हासिराज में से सानेमी सेकंड स्ट्रॉन्गेस्ट हासिरा है। एंड इन्फिनिटी कैसल में फाइट करने के टाइम पे कोकुशिबो ने भी सानेमी का तारीफ किया है। तो ओवरऑल अभी तक सीरीज में हमने सानेमी का ज्यादा फाइट सीन्स देखा तो नहीं है, लेकिन आने वाले मूवीज में हम सानेमी का एक अलग ही रूप एंड फाइटिंग स्किल को देखने वाले। और अगर तुम भी मेरी तरह आने वाले मूवीज के लिए एक्साइटेड हो तो सब्सक्राइब जरूर कर देना।